इन्फो इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में मल्टीमीटर है, इसको रिपेयर करेंगे। अगर आप पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन जरूर करें और घंटी पे क्लिक जरूर करें। इस मल्टीमीटर के अंदर कंटिन्यूटी चेक करने के दौरान डीसी सप्लाई लग गई थी गलती से, तो इसके लिए ये शॉर्ट हो गया। जिसकी देखो ये कंटिन्यू बीप चालू है, ये इसकी प्रॉब्लम है कंटिन्यू। इसकी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। एक बार इसको ओपन कर लेते हैं। ये टेक्नीशियनों के लिए एकदम सस्ता मल्टीमीटर है। ये 9 वोल्ट की बैटरी है। इसको अलग कर लेते हैं पहले मीटर से। इसको इजीली आप खुद भी रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे एसएमडी रेजिस्टेंस लगी हुई है, एक बार आप ध्यान से देख लीजिए। छोटी सी जो एसएमडी रेजिस्टेंस है, इसको आयरन से बाहर निकाल देना है आपको। ये आपके पास में जो सुविधा है उससे हिसाब से निकाल दे। ये जल गई है, एसएमडी रेजिस्टेंस है, इसको आपको निकाल के दूसरी लगानी है। इसकी जगह हम दूसरी रेजिस्टेंस लगाएंगे। या तो आपको ध्यान होना चाहिए कि यहाँ पे कौन सी रेजिस्टेंस लगेगी। एक बार इसको बाहर निकाल देते हैं। आराम से, दूसरी जगह कहीं पिन टूटे नहीं, इस बात का ध्यान रखें आप। पिन टूट गई तो फिर ये मल्टीमीटर को काम नहीं रहेगा, क्योंकि इसकी सोल्डिंग बहुत बारीक है। इजीली इसको डिसॉल्व कर ले, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसकी जगह हम लोग एक रेजिस्टेंस यूज कर रहे हैं, क्वार्टर वाट है। ये ब्राउन, ब्लैक और रेड, ये तीनों कलर है इसके कलर कोड। 1K की रेजिस्टेंस है ये। ये एसएमडी रेजिस्टेंस जो निकाली है, यहाँ पे अपन ये लगाएंगे ताकि ये समस्या का सॉल्व आउट हो जाए। आराम से आपको ये बेंड करके लगा देनी है आपको। ध्यान रहे दूसरी जगह कहीं आयरन लगे नहीं तो आपकी एसएमडी दूसरी बाहर निकल जाएगी। ये आपके पास वो ऑर्गन हो तो ऑर्गन से भी निकाल सकते हो, ये आप आयरन से भी निकाल सकते हो। एक बार से आप कर लेते हैं इसको। ये वापस 9 वोल्ट की बैटरी लगा के एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा मीटर की समस्या सॉल्व आउट हुई या नहीं। एक बार चालू कर लेते हैं। ये देखो बीप की आवाज़ बंद हो गई है। जो कंटिन्यूटी पे रखते ही बीप की आवाज़ आ रही थी, ये बंद हो गई है। एक बार सही फिटिंग कर लेते हैं, फिर इसकी जांच करते हैं। कृपया आप सब्सक्रिप्शन जरूर करें और घंटी पे क्लिक जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए। ये हमारा सेट कंप्लीट है, मल्टीमीटर तैयार हो गया है कंटिन्यू। ये एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखो बीप की आवाज़ नहीं है, ये वर्किंग में है अभी, बरोबर वर्किंग में आ गया है। एक बार इसको डायोड से चेक कर लेते हैं कि शायद डायोड को चेक सही कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये देखो कंप्लीट है। डायोड को कंप्लीट चेक कर सकते हैं आप। आपको याद रखना है वहाँ पे 1K की रेजिस्टेंस क्वार्टर वाट आपको लगानी है। इतना टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का खूब खूब धन्यवाद। सब्सक्रिप्शन नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन जरूर करें।